गुड मॉनिंग, आज हम सब एक कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है कोलम का मज़ा प्रिया को कोलम पसंद थे, वे अपने बरामदे में घंटों बैठ कर सितारों को देखती और उनमें से कोलम नमूने बनाने की कोशिश करती थी प्रिया की मा एक विशेश अग्य भारतिये शास्त्रिये संगीत कार थी, जिन्हें गायन और वीना वादन पसंद था प्रिया अपनी मा को सम्मोहित होकर सुनती थी प्रिया की मा भी एक विशेश अग्य कोलम कलाकार थी हाला कि प्रिया कभी भी अपनी मा के कोलम पाउडर का इस्तिमाल नहीं कर पाती थी क्योंकि उसकी मा ने उसे ऐसा करने के लिए मना किया था दिपावली आ रही थी और प्रिया की मा मिठाई बना रही थी प्रिया ने अपनी मा को एक रंगीन सर्प्राइस देने के बारे में सोचा वे पहले एहमद चाचा की कुर्टी की दुकान में गई यह देखने के लिए कि क्या वह अपनी प्यारी मा को एक प्यारा कुर्टा खरीच सकती है मा का कुर्टा इतना फीका पड़ रहा था उसने उत्सुकता से एहमद चाचा से पूछा चाचा यह बेंगनी कुर्टा कितने का है एहमद चाचा मुस्कुराए बेटी ये कुर्टा महंगा है ये बारा सो रुपे का है प्रिया ने कुर्टे को उदासी से देखा और एहमद चाचा की कुर्टे की दुकान से चली गई फिर उसने एक आम का पेड़ देखा उसने कहा मैं मां के लिए कुछ आम लेके जाओंगी वेह पहली डाल पर चड़ी और फिर दूसरी पर और उसने अपना हाथ बढ़ाया उसने जहां तक हो सका वहां तक अपना हाथ बढ़ाया लेकिन कोई आम उसके हाथ में नहीं आया उदास होकर वे आम के पेड़ से भी दूर चली गई आखिरकार दिपावली का दिन था और प्रिया अभी भी अपनी मा को कुछ नहीं ला पाई उसके बड़े भाई राहुल ने प्रिया को गर्व से कहा देख जब मैं अपने दोस्तों के साथ कश्मीर गया था तो मैंने मम्मी के लिए एक साड़ी खरीदी थी प्रिया को अचानक एक बड़ा अच्छा आइडिया आया उसने बगीचों में बहुत सारे फूल गिरे हुए देखे थे उसने सारे फूल इखटे किये और अपनी चाची की मदद से एक बहुत बड़ा कोलम बनाया मम्मी मम्मी उसने चिलाया जल्दी आओ उसकी मा देखने आई कि वे किस बारे में इतना च्छोर मचा रही थी जब उसने कोलम को देखा तो अपनी आखों से आसुओं के साथ प्रिया को गले लगा लिया प्रिया उसने प्रिया को कहा मैं तुम्हें अब अपने किसी भी कोलम पाउडर का उप्योग करने की अनुमती दे रही हूँ प्रिया मुस्कुराना बंद नहीं कर पाई उत्साहित प्रिया ने अपने नए कपड़े पहने और दिवाली के दीब चलाए मम्मी ने नई साड़ी पहनी हुई थी जिसे उसके भाई ने उन्हें उपहार में दिया था और कोलम की तरफ खुशी से देख रही थी प्रिया चलाऊटी, हैपी दिवाली